इनका डेरा और ये गोड़ी बांधी हुई है। ये डेरा इसमें पट्टे लाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं अल्लाह का फल करम था। आज का व्लॉग करते शुरू। तो अभी सुबह के 6 बज रहे हैं, तो चलते हैं यासीन के डेरे पर। काफ़ी भैंसें रखी हुई हैं, तो आए यासीन के डेरे पर चलते हैं। देखिए चिड़ियों की आवाज़ आ रही है। अभी सुबह के 6 बज रहे हैं। मैं फजर की नमाज पढ़ के तो गेम में खेलने लग पाया था। मैंने सोचा क्यों ना यासीन के डेरे पे चले जाते हैं। फिर आए चलते हैं यासीन के डेरे। वो पीछे मेरे डॉग रेत के ऊपर बैठा हुआ। तो चलते हैं चाचू यासीन के डेरे पर। ये देखें पीछे सब्जी लगाई हुई है बन के साथ, और ऊपर शबनम पड़ी हुई है, तरेल जिसको कहते हैं पंजाबी में। तरेल पड़ी हुई है, शबनम। और ये देखें सब्जी लगाई हुई है हसन उन्होंने। थोड़ी दूर रह गई है मामू की चाचू यासीन का डेरा, तो वहीं चलते हैं। ये गाय खोल के सर पे करते हैं। बहन से हैं दे सकते हैं। तो आगे पानी खड़ा हो गया। और ये मामू की बहन से हैं, गाय हैं, गाँव बहन से हैं। आगे भी बहुत ज़्यादा बहन से हैं। बाबा साहिल अपने ने चलो थोड़ी दूर रह गए यासीन पूरा चल गए। यासीन के डेरे पे आ गए। इनका डेरा और ये गोड़ी बांधी हुई है। ये डेरा इसमें पट्टे लाते हैं। तो अंकल बोल रहे हैं आज टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, हमें अभी तारे निकालनी है। तो वो दे देते हैं, वो अंकल तारे निकाल रहे हैं। तो कह रहा कॉल लाओ, तो यार बुआ खोल दो बुआ। ठीक है। अंकल ने बोला कि शामी बना लेना, तो शायद ट्यूशन जाना होंगे, तो अज मौका नहीं मिले। कहते हैं अज लेट हो गया, ताला कटनी हैं। तो हम चलिए कार आन हो गई कार चलिए। मम्मू को है सो ठंडे में ऐसे रूढ़ ही दे गया नहीं गया बन। ओह फाइनली बन के ऊपर आ गए हैं। तो बहुत ज़्यादा शबनम पड़ी हुई है घास के ऊपर, देख सकते हैं कितना ज़्यादा शबनम पड़ा हुआ है। इसको तरेल बोलते हैं। ये देखें, और मैं इससे टूटता जाऊंगा तो मैं भीग जाऊंगा। देख सकते हैं उधर हमारी पिच भी है, ये सफ़ेदा टूट गया हुआ हवा की वजह से। और पीछे हमारे पीछे देख सकते हैं मैं हो रही है हमारी पिच। हम इधर खेलते हैं बैट गेंद। तो वो पीछे फसल है धान की फसल। तो चरी का खेत भी नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा धुंधला लग रहा है अभी, क्योंकि तरेल पड़ी हुई है इसलिए। तो सर्दियाँ भी आने लगी हैं। और डॉगी मेरे पीछे आ गया, डर ही लगन लिया अर्थ है जी साडा गाँव। पीपल का बूटा है। कैसा लगा था मेरा आज का व्लॉग? मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। और बाद में अगर इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखना, बहुत सारा प्यार। खुदा हाफिज़। अभी स्कूल भी जाना है, इसलिए मैंने इजाज़त मांग लिया, वर्दी भी पहन के आया हूँ मैं। तो अभी चलते हैं स्कूल, तो स्कूल से आके फिर व्लॉग शुरू करें। तो तब तक दें इजाज़त, खुदा हाफिज़।